दोस्तों नमस्कार, मैं प्रदीप कुमार एसबीपीएस वेलनेस का एक छोटा सा डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। और आपके उत्तर प्रदेश में एक इटावा जिला में नंगला भ्रमण में एक बहुत ही शानदार रिजल्ट आया हुआ है, जिसके बारे में मैं खुद ना बता के उन्हीं के मुंह जबानी पूछना चाहूंगा और वो बताएंगे कि कितने दिन से दिक्कत थी और क्या प्रॉब्लम थी और कितने जल्द रिजल्ट आया है। आपका नाम क्या है बेटा? हाँ बहन जी, आप बताइए मतलब क्या क्या प्रोडक्ट यूज किए और कितने दिन में रिजल्ट आया, क्या दिक्कत थी? कैमरे की तरफ देखिए, कैमरे की तरफ देखिए। सबसे पहले हमने पिलाई टिक्की डॉग और तो उससे काफी हमें आराम मिला। और फिर इसके बाद हमने पिलाया मेरी बेटी को, बहुत ज्यादा खांसी आती थी और सांस लेने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत थी, तो उसके लिए मैंने पिलाई एलर्जी डॉग। इसे एलर्जी भी बहुत, काफी चीजों से एलर्जी भी थी। मतलब और कितने दिन से थी ये दिक्कत? जन्म से ही थी, मतलब जब से ये हुई थी तब से ही इसको दिक्कतें थी। और जब पहला पिलाया तो इसे थोड़ा आराम मिला, जो हमने फिर 3 पिलाई इनको हो गई। अब कोई एलर्जी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल एकदम सही है। खांसी थी तो खांसी के लिए तब डॉग पिलाया तो। अच्छा देखिए, ये एक इन्होंने एलर्जी लिया है और एक कफ डॉग लिया है और एक टीची डॉग, यानी कि पिछले 3 महीने से कंटिन्यू ये इस चीज को कर रहे हैं और 3 महीने में ही बहुत ही शानदार रिजल्ट आया है कि इतनी पुरानी जो दिक्कत करीब 6 साल से थी, वो 6 साल वाली दिक्कत 3 से 4 महीने में बिल्कुल ही खत्म हो गई। आज एलर्जी भी नहीं है और बिल्कुल खांसी भी नहीं है और सांस सांस लेने में जो भी दिक्कत थी वो सब खत्म हो गई है। तो बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा मैं आयुर्वेद का, और जिन्होंने इस आयुर्वेद को बनाया मिस्टर संजीव कुमार एमडी सर का मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा। और जिन जिन लोगों को दिक्कत या परेशानी है किसी भी प्रकार की, वो लोग एक बार आयुर्वेद यूज जरूर करें और AWPL को जरूर एक बार यूज करके देखें। बहुत बहुत धन्यवाद।